अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब ठीक होगे, खैरियत से होगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक टिकटॉक का न्यू ट्रेंड लेके आया हूँ, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आज ऐसे ही हम वीडियो बनाने लगे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आज आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले आपने लिंक उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आपने वहां से उस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, और उसके बाद आपने कैपकट ओपन कर लेनी है। कैपकट ओपन कर लेने के बाद आपने यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपने वहाँ से वो वाली फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है जो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक से डाउनलोड करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, उसको मैं अभी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मेरी सिलेक्ट हो गई है। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, उसको ऐसे ही होगा। इसको आपने यहाँ से थोड़ा सा कर देना है क्रॉप। ठीक है, ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ से आपने अपनी आगे 5 फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। ठीक है, जैसे कि अभी मैं करूँगा। 5 फ़ोटो आपने अपनी सेलेक्ट कर लेनी है। ठीक है, तो मैं अपनी यहाँ से 5 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपने भी यहाँ से अपनी 5 फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मेरी 4 हो गई है, तो मैं भी यहाँ से अपनी 5वीं भी कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो आपने यहाँ से अपनी फ़ोटो को, पहली फ़ोटो को आपने 1 पे रखना है, फिक्स 1 पर। ठीक है, दूसरी फ़ोटो को आपने 1.2 पे रखना है, और तीसरी फ़ोटो को फिर आपने 1 पर रखना है। जैसे कि मैं इसकी टाइमिंग बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल इसकी ऐसी टाइम रखनी है ताकि आपकी वीडियो अच्छी लगे। इसकी फिर से आपने 1 रखनी है, और इसकी आपने 1.1। ठीक है, तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने इसका साउंड कर देना है ऑफ। तो आपने यहाँ से ऐड ऑडियो पर क्लिक कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं एक और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। तो आपने उस वीडियो का साउंड इस पर लगाना है, क्योंकि ठीक है फ्रेंड्स, तो उस वीडियो का आपने साउंड लगाना है। तो ये इसका साउंड मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो जैसे ही इंपोर्ट करने के बाद, ठीक है, आपने इस अपनी फ़ोटो पर क्लिक कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, अपनी फ़ोटो पर क्लिक करना है। फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से थोड़ा सा डरना है, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा स्टाइल। आपने स्टाइल पर क्लिक कर लेना है। स्टाइल पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा 3D ज़ूम प्रो। ठीक है, तो आपने इस पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ से ये आपका 3D इफेक्ट अपनी आपकी फ़ोटो पर हो जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद इस पर भी आपने 3D ज़ूम लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, आपने ऐसे 3D ज़ूम सब पर लगा लेना है। जैसे कि अभी मैं तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने यहाँ से पर टिक पर क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद आपने यहाँ पर से बैक कर लेना है। ठीक है, तो ये 3D ज़ूम लगने के बाद आपकी फ़ोटो थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो आपने अपनी फ़ोटो को यहाँ से थोड़ा सा शॉर्ट कर लेना है। ठीक है, ठीक है, इसको 1 सेकंड पर आपने रख लेना है। आपने अपनी हर फ़ोटो को ऐसे ही रख लेना है, और इसको आपने फिर से 1.2 पे, इसकी वैसे ही आपने फिर से सेटिंग कर लेनी है। इसको फिर आपने 1 पे कर लेना है, और इसको 1 पे कर लेना है, और इसको 1.1 पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो एक्स्ट्रा साउंड होगा आपने इसको कर लेना है क्रॉस। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आपको मैं वीडियो लगा के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आपकी वीडियो कितनी अच्छी तैयार हो गई है। तो आपने अपनी भी वीडियो ऐसी तैयार करें। तो दोस्तों, अगली अगली वीडियो में मिलते हैं अगले ट्रेंड से। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।